कृष्णा जी, अंकल आप यहाँ क्या कर रहे हैं? मैं तो प्रसाद देने आया था, ओह, लेकिन आप भी क्या? बॉय के साथ नाते हो? हाँ तो अनर्थ है गई। लाइफ बॉय साबुन के साथ नहाने में इतनी शॉकिंग बात क्या है? इट्स अ वियर्ड फैमिली। मेरा फोन समथिंग रॉन्ग? वो इसे ब्रेड की एलर्जी है, भूल जाता है। अच्छा, मैंने सोचा मेरे फोन के बारे में सुनकर। क्या हुआ आपके फोन को? क्या हुआ? मैं टब में नहा रहा था तो फोन टब के बाहर था। अच्छा जब निकला तो टब के अंदर। जी। स्ट्रेंज इजंट इट? आप जब टब के अंदर थे तो फोन बाहर था, आप टब के बाहर थे तो फोन टब के अंदर था। यू वर हैविंग फोन टबल। हाउ फनी। Oh boy, you're mine. Oh boy, you're mine. Oh boy, you're mine. Oh boy, you're mine. Oh girl, you're mine. Oh girl, you're mine. जी। ये मेरा पैर है। तुम कर क्या रहे हो आरुष? आई डोंट थिंक योर ब्रदर लाइक्स मी। डोंट बी सिली बाबा, ऐसा कुछ नहीं है। सच्ची बोल रहा हूँ। आरुष, ऐसे ही घूरता रहता है यू मुझे। आर जस्ट इमेजिनिंग थिंग्स। ऐसा कुछ नहीं है, ओके? नहीं, मैं बता रहा हूँ ना। तुम्हारा गला खराब है। नहीं तो चन्ना, अन्ना, सॉरी सर। ये सब क्या हो रहा है? कुछ नहीं। जा अपने कमरे में जाके सो जा। मुझे आरुष से कुछ बात करनी है। गुड नाइट अन्ना। आरुष, जी। मेरा बैग एयरपोर्ट पे किसी के साथ एक्सचेंज हो गया। सॉरी टू हियर अबाउट दैट सर। तुम्हारे पास पजामा है? जी, अभी लाया। लीजिए, ये आप पहन लीजिए। वैसे मैं रात को पहनने वाला था, लेकिन मैं शॉर्ट्स में सो जाऊंगा। तुम ऐसे बेहुदा नाड़े वाले पजामे पहनते? जी, इस नाड़े से ग्रिप अच्छी रहती है। रात को सोते वक्त पजामा उतर नहीं जाता, इसीलिए पहनता हूँ सर। सो जाओ। जी, इतनी जल्दी? सो जाओ। ठीक है सर। गुड नाइट सर। ये कुकर, तू यहाँ क्या कर रहा है? मेरी बीवी है ना। घेले हो तो नाटक में। हम नाटक ही कर रहे थे। हेतल, तू जाके सैंडी के रूम में जाके सो जा। चल, अरे चल। ओके पापा, बाय। तू कहाँ जा रहा है? मैं आज तू मेरे साथ इस कमरे में सोएगा। मैं तेरे ऊपर नजर रखूंगा। हाँ। ओके पापा। કેમ છો? મજામાં? तू क्या देख रहा है? तू आज जमीन पे सोएगा। ये तुम क्या कर रहे हो? जी, मैं बंकर बना रहा हूँ, क्योंकि रात को सोते वक्त मेरे हाथ पैर बड़े चलते हैं, आपको लग ना जाए। तुम्हें कैसे पता कि सोते वक्त तुम तुम्हारे हाथ पैर चलाते हो? जी, सैंडी ने बताया। तुमने मेरे बहन के साथ कोई हैंकी पैंकी तो नहीं की?
मेजर साहब, मैंने किसी की बहन के साथ ना हैंकी की है ना पैंकी की है। अभी तक मैं प्योर। I don't want to know. सो जाओ. जी, गुड नाइट। Sleep. सर, आप ये मुझे सुबह सुबह कहाँ ले जा रहे हो? मेरा सूटकेस किसी किशोर समतानी के साथ एक्सचेंज हो गया है, वही लेने जा रहा हूँ. किशोर समतानी यानी बॉब का कसीनो मर गया। थैंक यू. वेलकम सर। तुम कहाँ जा रहे हो? मैं एक फोन करके आता हूँ, एक ही। अरे सनन लो, तुम कब आया? यहाँ क्या कर रहे हो? मेरी बेटी कहाँ है? वो घर पर है। घर पे? ओके चलो अंदर चलते हैं। जी, मैं टॉयलेट करके आता हूँ। टॉयलेट? हाँ जी। अरे टॉयलेट तो अंदर भी है। ये मैंने धर्मशाला थोड़ी बनाया है। ये होटल भी तुम्हारा है, कैसीनो भी तुम्हारा है और टॉयलेट भी तुम्हारा है। चलो टेक दिस एंड कम इन। सर जी, मैं टॉयलेट हुआ। हाँ गो। ये आपका बैग है। हाँ मैं तुम्हारा इंतजार करता हूँ। बॉय गेट मी अ ड्रिंक क्विक। फोन कॉल हो गया? चलो तुम यहाँ तक आ गए हो तो मेरे साथ चलो, बैग रिटर्न करने. जी, मैं नहीं आ सकता। मैं बाहर नहीं आ सकता। क्यों? मुझे अंदर जाना है। ठीक है, मैं बाहर तुम्हारा इंतजार करता हूँ. जी, आई नो, मैं तो यहीं जा रहा हूँ। मिस्टर किशोर समतानी. हाँ? मेजर कृष्णा. ओ यस यस। या वो मैंने आपका बैग देखा, आई मीन मेरा बैग देखा तो सॉरी अबाउट दैट कंफ्यूजन. सो नाइस ऑफ यू। थैंक यू. आप किसी का इंतजार कर रहे हैं? मैं अपने सनन का इंतजार कर रहा हूँ, वो बाथरूम गया। और आप? हाँ, मैं भी किसी का इंतजार कर रहा हूँ. वो भी बाथरूम गया है? या What a coincidence. Excuse me. श्योर. हेलो सनन। जी, मैं आपके ऑफिस में हूँ। तुम ऑफिस कब आए? हाँ, आप जब बैग एक्सचेंज कर रहे थे तो मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था, इसलिए मैं आपके ऑफिस चला गया। अच्छा अच्छा, मैं अभी आता हूँ। हाँ आता हूँ। See ya. यस. My son-in-law is already in the office. चलिए बैग एक्सचेंज कर लेते हैं। मिशन सक्सेसफुल, बैग एक्सचेंज हो गया. ओह, आई मिस्ड इट। चलो घर चलते हैं. जी, मैं ले लूंगा, चलिए। I know, it was such a fantastic thing. I know, it was quite. चलें। तुम्हारी बहन काम क्या करती है? हाइड। भाई, हाँ नहीं, हाइड पार्क में एरोबिक्स सिखाती है वो बच्चों को। हाइड पार्क में एरोबिक्स करती है. जी, चलो कसिनो चलते हैं. मूव. क्या हुआ? मैंने अभी तुम्हारे ब्रदर इन लॉ को यहाँ पर देखा. अच्छा, चलो चलो मेरे साथ.
सर लेकिन Sit down. जी शायद मैं तुम्हारे बारे में गलत हूं। शायद स्लीव्स फोल्ड करो। शायद जब टब में मेरा फोन गिरा उससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं था। शायद जो वेट्रेस मैंने कसिनो में देखी वो तुम्हारी बहन नहीं थी। शायद वो डीलर तुम्हारा ब्रदर इन लॉ नहीं था। शायद जो आदमी बाथरूम के बाहर अपने सन इन लॉ का इंतजार कर रहा था वो किसी और का इंतजार कर रहा था, और बाथरूम के अंदर तुम्हारे अलावा कोई और भी था। शायद अगर एक भी शायद सच हुआ तो मैं अपनी बहन की शादी तुमसे नहीं करवाऊंगा। तुम्हारा ये सच जानने के लिए मैं ये लाई डिटेक्टर का यूज करूंगा। तुम मुझसे झूठ बोल सकते हो पर इससे नहीं। अन्ना, ये आप क्या कर रहे हो? सच और झूठ का इम्तिहान ले रहा हूं। आरुष को कोई एतराज नहीं, राइट आरुष? ग्रेट। सो इट्स सिंपल। अगर तुमने सच कहा तो सुई ग्रीन पर जाएगी, अगर तुमने गलत जवाब दिया तो सुई लाल पर, और एक बार भी सुई लाल पर गई तो मेरी बहन तुम्हारी जिंदगी से गई। सिंपल क्वेश्चन फर्स्ट, आंसर सिर्फ यस और नो में। ओके? क्या तुम्हारा नाम आरुष है? यस। सी इट वर्क्स। क्या ये घर तुम्हारा है? क्या ये घर तुम्हारा है? जी नहीं। उनका है। वो घर तो आरुष का ही है लेकिन इनके नाम पे है। क्या इस घर में आने से पहले मैंने तुम्हें कहीं देखा है? नहीं। क्या तुम शादीशुदा हो? क्या ये सब लोग तुम्हारे? अन्ना प्लीज बस करो ये सब। मैं आपकी इज्जत करती हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आरुष की कम इज्जत करती हूँ। और इस तरह से टेस्ट लेके आप आरुष की इंसल्ट कर रहे हो। भाई हूं तुम्हारा, पूरा हक बनता है मुझे सवाल पूछने का। पूछना ही है तो सवाल कुछ और होने चाहिए। आरुष, आरुष, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो? यस। हमेशा करोगे? कभी मुझे धोखा नहीं दोगे? नेवर। जैसे मेरे भाई ने मुझे इतने सालों से हर दुख से बचा के रखा है, क्या तुम रख पाओगे? यस। एक भाई को इससे ज्यादा क्या चाहिए कि कोई उसकी बहन से सच्चा प्यार करे। मैं आप सबसे माफी मांगता हूं। मेरा काम और नेचर ही ऐसा है कि मुझे शक करने की आदत सी हो गई। आरुष, मैंने तुम्हें बहुत गलत समझा। आई एम रियली सॉरी। वेलकम टू द फैमिली। जिन्ना, आरुष कंग्रेचुलेशंस। बाकी सब तो समझ आया लेकिन ये बता, तेरी तो शादी हो चुकी ना? ना कैसे बोल दिया? वो देविका को फोन आया था दोपहर को, कसिनो के बाहर कवर करना मुझे।
तो उसने कहा डिवोर्स कबूल हो गया। क्या बात कर रहे हैं? यस, दिस कॉल्स फॉर अ सेलिब्रेशन। यस। વાહ! શું એમ્બ્રોઇડરી છે? मैं तो बोलता हूँ कि कम से कम 1000 काड़िया लोग को वापरा होगा। आइए आइए मेरे साथ। Welcome to Buckingham Palace. Like it? यस सर। Sir? Anna. अन्ना, थैंक यू वेरी मच। आज आपके लिए इतना बड़ा दिन और आप हम सबको यहाँ ले आए। कैसे नहीं लाता आरुष? योर फैमिली नाउ। और वैसे भी बड़ा दिन आज नहीं कल है। कल फिर आना है यहाँ? नहीं आरुष, मैंने तय किया कि तुम्हारी और सैंडी की कल सगाई कर दूं। Major Rao, या विदा। कल सगाई है। कंग्रेचुलेशंस। वाह, क्या हुआ? हम लोग बहुत गलत कर रहे हैं। क्या? हाँ, मुझे सब कुछ सच सच बता देना चाहिए। तू पागल हो गया? मेरी बात सुन। बाहर चल। बॉब, चल। बॉब। ओए सत श्री अकाल पाजी संता एंड बनता बकिंगम पैलेस को ठंडा करने आए हैं। Santa Banta coming in for AC maintenance. और मजा आ गया बनतिया। बकिंगम दी पैलेस, बकिंगम दी पैलेस। ओए संता बी साइलेंट यार। ओके ओके, अंकिंगम दी पैलेस, अंकिंगम दी पैलेस। चल इसे निकाल दे। ओए संते बनते ओए इसे हाथ मत लगाना, गलत सिलेंडर है, गलत सिलेंडर है। बिना हाथ लगाए इसको कैसे उठाऊं? What a joke, what a joke। ओए संते हम लोग एसी में कूलेंट डाले आए हैं, इससे नहीं। हैं? अरे अगर ये यहाँ पे खुल गया तो लोग हंस हंस के पागल हो जाएंगे। ऐसा क्यों? ओए क्योंकि इसके अंदर लाफिंग गैस है, लाफिंग गैस। अरे इसे नाइट्रस ऑक्साइड कहते हैं। हमें इसे बाद में डेंटिस्ट के यहाँ डिलीवरी करनी है। वो लोग इसे दांत निकालते टाइम यूज करते हैं। ओए बनते फिर तो इस गैस की दांत देनी चाहिए। तू क्या करने जा रहा है? तू क्या करने जा रहा है? बॉब, मैं सच बोलना चाहता हूँ। मैं बोलूंगा। नहीं बोलेगा। मैं बोलूंगा। आरुष, तू मेरी बात समझ। उतरी तुझे जो भी बोलना है शादी के बाद बोलना। मैं झूठ का सहारा लेके सैंडी को नहीं पाना चाहता। आरुष, तू मेरी बात सुन। बस आरुष, मैं फिर से तुझे बोल रहा हूँ। मुझे सच बोलना है। सच्चाई खुल के जब कहने जाए, तकदीर फूटी आड़े आ जाए। बैड लक से आखिर कब तक ये भागे, अब देखना है क्या होगा आगे। पनौती कैसा पनौती, दुनिया में कहीं देखा ही नहीं। ही सच लूज़र, ही सच लूज़र, ही सच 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 लूज़र। Her Majesty, Queen Elizabeth II, Duke of Lancaster, Duke of Normandy, Defender of the Faith. Good evening, ladies and gentlemen. I would like to welcome the heroes of the moment. These various soldiers from around the world who have supplied their services and put their lives in danger to save the world from the constant and immediate threat of. I should also like to thank their families for their constant and silent support. May I now request
Her Majesty to honor these heroes. ओए संता, जल्दी से इसमें कूलेंट डाल दे, क्वीन का फंक्शन शुरू हो गया है। चल यार, टाइट कर दे। From India, Major Krishna Rao. क्या हो गया पाजी? इतना क्यों हंस रहे हो? लगता है कोई बहुत फनी जोक सोचा है आपने और आप मुझे बता नहीं रहे। ओए, कितना फनी जोक होगा जो सुनने से पहले ही मेरी इतनी हंसी छूट रही है। ओए कमीने, खोते, उल्लू ने पटे, तू गलत सिलेंडर उठा लाया है। अच्छा, ये लाफिंग गैस है। बंद कर इसे यार। अब क्या हुआ? ओए बनते, आप बंद करने से क्या होगा? सिलेंडर खाली हो चुका है। ओए हमारा यहाँ ये हाल हो रहा है तो ऊपर उनका क्या हाल हो रहा होगा? तुम क्यों हंस रहे हो? तुम क्यों हंस रही हो? अपने इंडियन भाइयों का फंक्शन है, मुझे तो आना ही था। रानी भाई, अपन सर्व कास्ट तो है। मालूम नहीं, नहीं। आपको पता है, आपका विक्टोरिया टर्मिनस से भी हमारा छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस है। जय महाराष्ट्र। जय महाराष्ट्र। जय महिला। तुम इसे कैसे जानते हो? मेरी बेटी का पति है। तुम्हारी बेटी? हाँ, मेरी बेटी। अन्ना, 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 मैं तुम्हें सच बताना चाहता हूँ। पूजा। तो तुमने सैंडी को ये नहीं बताया कि पूजा तुम्हारी एक्स गर्लफ्रेंड है, हाँ? और किसको क्या नहीं बताया, अरुष? You cheat! How dare you talk to my son-in-law like that? मैं आपका son-in-law नहीं रहा। मैं आपका son-in-law नहीं हूँ। हम दोनों का डिवोर्स हो गया, डिवोर्स। तुम इतनी सीरियस बात मुझे हंस के बता रहे हो? मैं तो डिवोर्स ही भी हो। क्या बात करता है? ये तो मेरा दामाद जी है। वो तेरा दामाद कैसे हो सकता है? वो तो तेरा बेटा है। किधर है कमीने? मुझे ये बता, तेरे कितनी बीवियां हैं? मेरी बीवी, मेरी बीवी, बाप की बीवी, मेरी बीवी।
आपकी शादी नहीं हुई, अगर हुई होती तो आपकी बीवी मेरी बीवी होती। मेरी अगर इतनी सारी बीवियां नहीं होती तो मेरी शादी आपकी बहन सैंडी के साथ कब की होगी? ये सब तो ठीक है, पर ये बॉब की बीवी कौन सी है? अरे बॉब कौन से? ए पप्पा, हु बच्चू? अरे मेरे दो दामाद हैं और दोनों चुप, तू भी तो मैं मेन वॉल के बारे में भूल ही गया था। मेन वॉल? हाँ, मेन वॉल को बंद करूंगा तो इनलेट लॉक हो जाएगा। जल्दी बंद कर बंत्या, जल्दी बंद कर। साइलेंस! साइलेंस! मैं कुछ करने आता हूँ और कुछ और ही हो जाता है। अन्ना, मैं पूजा का हाथ मांगने आया तो आपने मुझे मुक्का मार दिया। मैं गिर गया। मैं शादी करने गया तो मेरा डिवोर्स हो गया। हाँ, डिवोर्स हो गया। मरने गया तो सैंडी मिल गई, जिंदगी मिल गई मुझे। और आज जब सच बोलने आया हूं तो बोलने से पहले मेरी पोल खुल गई। और अब देखो अपना टुकड़ा रोने आया हूं तो हंस के सुना रहा हूं। मेरी किस्मत से मुझे हमेशा पनौती मिली है। I'm just bad luck। बचपन से मेरे पास कोई लक नहीं है। I'm just पनौती, just a पनौती, just a loser, just a loser। मैं चाहता तो मैं झूठ बोल के पा सकता था, पर नहीं। उससे अच्छा मैं सच बोल के तुम्हें खो दूं, क्योंकि जिस झूठ से घर बसता है वो घर घर नहीं होता। Even though you mean the world to me and you know it। सर, मैं पनौती हूं लेकिन झूठा नहीं हूं। I'm sorry, sir। I'm sorry। Anna, you all both looking very nice. Nice, happy family। जैसे मेरे भाई ने मुझे इतने सालों से हर दुख से बचा के रखा है, क्या तुम रख पाओगे? Yes। मैंने तुम्हें बहुत गलत समझा। I'm really sorry। तुमने अभी कहा कि तुम झूठ नहीं बोलते, और जाते जाते एक और झूठ बोल गए। हाँ, ये झूठ है कि तुम पनौती हो, क्योंकि जिस आदमी की किस्मत में सैंडी है
वो पनौती हो ही नहीं सकता। कल तुम दोनों की सगाई नहीं, शादी है। And that's an honor. किसी को जिंदगी में यारो जब सच्चा प्यार मिल जाए। वो मेरा लेफ्ट राइट का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा नहीं, वो राइट लेफ्ट का प्रॉब्लम। बैड लक और जिंक्स गुल हो जाए। बेटी मेरी गलती थी कि मैंने कहा मुझे गोरे पसंद है। हाउसफुल हो जाए। तुम जीती और मैं हारा। न रहे पनौती वो anymore। सच है बात जान लो सभी। He's not a loser, no more a loser। He's such a winner। He's not a loser, no more a loser। He's such a winner। Friday the 30th मनोज कहलाए। जिस दिन भी आए पुंगी बजाए। तो बताओ, क्या तुम्हें कोई ऐसा हस्बैंड मिलेगा जो एक दिन सच्ची मोहब्बत रखे कदम तो फ्राइडे द 13th की भी किस्मत खुल जाए। से anymore। हर दिन हो मुबारक जिंदगी। No one's a loser, no not a loser। With true love everybody is a winner। Mamma mia! ओ विनर कहीं का।